एक दिन दो बिल्लियों को सड़क पर एक ब्रेड का टुकड़ा मिल गया। दोनों बहुत भूखी थीं। पहली बिल्ली बोली, ये ब्रेड मैंने पहले देखी थी, इसलिए ये मेरी है। दूसरी बोली, नहीं, मैंने पहले उठाई थी, ये मेरी है। दोनों झगड़ने लगीं कि कौन ज्यादा हिस्सा खाएगी। तभी वहां से एक बंदर मणि गुजर रहा था। वह बोला, मैं तुम्हारा झगड़ा सुलझा देता हूं, मैं दोनों हिस्से बराबर कर देता हूं। बंदर ने ब्रेड को दो हिस्सों में बांटा, लेकिन एक हिस्सा थोड़ा बड़ा था। वह बोला, अरे ये तो बड़ा रह गया, इसे थोड़ा छोटा कर लेता हूं।